दोस्तों, ज्योतिष की श्रृंखला में आज हम चंद्रमा के बारे में बात करेंगे। चंद्रमा से मन, माता, मस्तिष्क तथा जल को देखा जाता है। इसके साथ साथ मनुष्य की भावनाओं को भी चंद्रमा से ही देखा जाता है। जन्म कुंडली में चंद्रमा को चौथे भाव का कारकत्व प्राप्त है। यदि जन्म कुंडली में चौथा भाव पीड़ित हो जाए तो ऐसे जातक की माता का स्वास्थ्य खराब रह सकता है। इसके साथ साथ चंद्रमा से दमा, खांसी, जुकाम आदि बीमारियां हो सकती हैं यदि चंद्रमा जन्म कुंडली में पीड़ित हो। चंद्रमा कर्क राशि में स्वग्रही तथा वृश्चिक राशि में नीच का माना जाता है। इसके साथ साथ वृषभ राशि में चंद्रमा उच्च राशिगत माना जाता है।